بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. فوڈ ورن ٹیسٹ کے ساتھ آج میں آپ کے لیے ایک نیو ریسیپی لے کے آئی ہوں جو بہت ہی مزیدار اور بہت ہی جوسی بننے والی ہے. اچھا, اس ریسیپی کی بہت زیادہ ڈیمانڈ تھی کہ ہمیں یہ ریسیپی گھر میں بنانا سکھائیں, تو یہ ریسیپی میں نے میری اوبویسلی اپنی ٹرائی کی ہوئی ہے. میں نے باہر کی بھی مطلب یوٹیوب پہ بھی دیکھی ہے, ٹک ٹاک پہ بھی دیکھی ہے, لیکن مجھے کوئی اتنی خاص پسند نہیں آئی ہے, اس کا اتنا ٹیسٹ نہیں آیا. تو میں آج آپ کو اپنی مرضی سے ریسیپی بنانا سکھاؤں گی. تو اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ میدا لے لینا ہے. 2 کپ ہم نے میدا لینا ہے. حسب ذائقہ ہم اس میں نمک ایڈ کریں گے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہم لوگ اس کو پانی سے گون لیں گے, ٹھیک ہے. ہم نے تھوڑا تھوڑا پانی ڈال کے گوننا ہے, ٹھیک ہے. اور جو ڈو ہے وہ ہم نے ٹائٹ بنانی ہے, مطلب ہارڈ ڈو بنانی ہے. موموز کے لیے ہم ڈو ہمیشہ ہارڈ ہی کھینچتے ہیں. ساتھ ساتھ پانی ڈالیں گے تھوڑا تھوڑا. یہ دیکھیں, ایسے آپ نے ڈو گوننی ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ جو گیلا آٹا ہوگا اسی میں آپ نے کچھ کاٹا مکس کرنا ہے. اگر آپ کی ڈو اچھی سے بن جائے گی, ٹھیک ہے, اگر ڈمپلنگ کے لیے آپ کی ڈو اچھی ریڈی ہو جائے گی, تو آپ کی ریسیپی بہت ہی مزیدار اور بہت ہی اچھی بنے گی, ٹھیک ہے. ٹیسٹ اس کا اسی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. ویسے آٹا گونتے ہیں, ہم نے اس کو ویسے ویسے گون دینا ہے, لیکن آٹا ہم تھوڑا نرم. ڈو ہماری ریڈی ہو چکی ہے, یہ دیکھیے کتنی ہارڈ ہے, ٹھیک ہے. اب ہم اس کو 15 سے 20 منٹ کے ریسٹ دیں گے, اور تب تک ہم اپنا اگلا پروسیس اسٹارٹ کرتے ہیں. اچھا, فلنگ کے لیے ہم 2-3 سبزیاں لے لیں گے, ٹھیک ہے. آپ کے پاس کوئی اور بھی سبزیاں اویلیبل ہوں تو آپ وہ بھی لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. بٹ اس ٹائم میرے پاس نہیں سبزیاں اویلیبل تھیں, اسی وجہ سے میں نے یہی سبزیاں لی ہیں, ٹھیک ہے. سب سے پہلے ہم لوگوں نے پیاز کو باری چوپ کرنا ہے, ٹھیک ہے. ایسے اچھا, میں نے پیاز کو چھوٹے چھوٹے پیسز میں کٹ کر لیا ہے. اب ہم لیں گے کیپیچینو, ٹھیک ہے, یعنی کہ شملہ مرچ, ٹھیک ہے. یہ میں نے ایک نارمل سائز کی شملہ مرچ لی ہے, ٹھیک ہے. اس کو بھی ہم کاٹ لیں گے چھوٹے چھوٹے سائز میں, ٹھیک ہے. شملہ مرچ کو میں ایسے کٹ کروں گی, آپ اپنی مرضی سے جیسے چاہیں اس کو اسمال پیسز میں کٹ کر لیں, ٹھیک ہے. دین اس کے بعد ہم اسٹارٹ کریں گے اس کو کاٹنا. ایسے ہم باقی کے پچینو بھی اسمال پیسز میں کاٹ لیں گے. تمام سبزیاں میں نے کاٹ لی ہیں, ٹھیک ہے. شملہ مرچ, پیاز, بند گوبھی بھی میں نے اسمال پیسز میں کاٹ لی ہے. اگر آپ کے پاس اور بھی آپ کو کوئی سبزی پسند ہے, جیسے گاجر یا گندم کے دانے یا کچھ بھی اگر آپ کو پسند ہے, تو آپ وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. لیکن کیونکہ میرے پاس اس ٹائم یہی سبزیاں اویلیبل تھیں, تو میں نے یہی سبزیاں یوز کی ہیں. چلیں جی, اب ہم لوگ فلنگ کے لیے اپنی ریسیپی تیار کرتے ہیں, ٹھیک ہے. سب سے پہلے میں نے ایک پین میں آئل لے لیا ہے. بوائل کرنے کے بعد میں اس کے اندر ایڈ کروں گی لہسن ادرک کا پیسٹ. اس کو تھوڑا سا ہم لوگ لہسن جیسے ہی ہلکا سا فرائی ہو جائے, جیسے ہی لہسن ہلکا سا سوتے ہو جائے, تو ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے پیاز ایڈ کریں گے. اور پیاز کو ہم لوگ اچھی طریقے سے فرائی کر لیں گے. پیاز ہمارا اچھے طریقے سے فرائی ہو گیا, یہ دیکھیں, ٹھیک ہے. ہم نے اس کو بلیک نہیں کرنا ہے, جب تھوڑا سا فرائی کرنا ہے. اس کے بعد ہم اس کے اندر چکن ڈالیں گے, ٹھیک ہے. بون لیس چکن میں نے کیما لے لیا ہے. اب چکن کو بھی اچھے طریقے سے ہم لوگ فرائی کر لیں گے. چکن کو ہم لوگوں نے اچھی طریقے سے فرائی کرنا ہے, ٹھیک ہے. ساتھ میں ہم اس کے اندر
नमक ऐड कर लेंगे, ठीक है, हसबे जायका, और इसको अच्छे तरीके से फ्राई कर। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन पर लाजमी प्रेस कर दिया करें, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। आप लोग जो मुझे कमेंट करते हैं, आप लोग जब मुझे न्यू वीडियोस का कहते हैं, आप लोग मुझे कुछ पूछते हैं, तो मुझे बहुत ही खुशी होती है, बहुत ही अच्छा लगता है। और बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग मेरे चैनल को इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत दे, अल्लाह ताला आप लोग के रिश्ते में बरकत करे, और आप लोग को भी ऐसे ही मज़ेदार खाने बनाने की तौफीक दे। चिकन हमारा अच्छे से फ्राई हो रहा है, ठीक है, जैसे ही हमारा चिकन थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा, इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर ब्लैक पेपर, ठीक है, इससे जो टेस्ट होता है वो बहुत ही मज़ेदार सा और टेस्टी सा आता है, ठीक है। यहाँ पर देखें हमारा चिकन अच्छे से फ्राई हो रहा है। अब देखिए इसके अंदर पानी जो है अभी बहुत ज़्यादा है, जब तक इसका पानी खत्म नहीं होता हम इसको फ्राई करेंगे। अच्छा, इसके बाद हम ऐड करेंगे इसके अंदर रेड मिर्च और धनिया मिर्च, ठीक है, मैं ज़्यादा ऐड नहीं करूँगी कि मैंने इसके अंदर वो भी मसाले ऐड करने हैं, टिक्का मसाला, और ये मेरा अपना बनाया हुआ चिकन मसाला है, ठीक है, जो मैं खुद बनाती हूँ। इनको हम लोग अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अभी से इतनी मज़ेदार और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकता। मैं जो भी आपको रेसिपी बताती हूँ, अगर आप उसमें से कोई चीज़ नहीं समझ आती, आप कंफ्यूज होते हैं उस चीज़ को लेके, तो आप मुझे बता दिया करें, मैं आपको वो डिटेल में कमेंट में बता दिया करूँगी, तो इंशाल्लाह आपको बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं इसके अंदर ऐड करूँगी शिमला मिर्च, सॉरी बंद गोभी, और साथ में ही शिमला मिर्च। हम लोगों ने इन दोनों सब्जियों को इतना पकाना नहीं है, जब हल्का हल्का सा हमें इनको पके करना है, मतलब हल्का हल्का सा फ्राई करना है, ताकि इनका जो खड़ा पान है, जो इनका टेस्ट है वो बिल्कुल बैठे नहीं, वो हमारी जो डम्पलिंग है, जो हमारे मोमोज हैं, उनमें आकर कितनी जबरदस्त और कितनी अच्छी सी खुशबू आ रही है। ये देखें जी, हमारी फिलिंग सबके रेडी हो चुकी है, अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। अच्छा जी, इसके बाद हम लोगों ने चटनी बनाने के लिए लहसुन ले लिया है, टमाटर ले, ठीक है, इनको हम लोग ग्राइंड कर लेंगे स्मॉल पीसेस में काट के। अब हम सॉस तैयार कर लेते हैं, तो सॉस तैयार करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने जिस पैन फ्लिंग तैयार की थी, इसे पैन में हम लोग जो टमाटर और लहसुन हम लोगों ने ब्लेंड किए थे वो डाल लेते हैं। अच्छा, हमारी तरह कुछ टमाटर इतने ज़्यादा ढीठ होते हैं, तो उनको जितना भी ब्लेंड करो वो ब्लेंड होने का नाम नहीं लेते हैं। यहाँ पर वही हिसाब है, अगर आपके भी टमाटर ब्लेंड नहीं हो रहे तो आप इनको थोड़ी देर के लिए दम पर लगा के पका लें, ठीक है। मैं इसको 5 मिनट के लिए रखूँगी, और जैसे ही ये बॉयल होगा उसके बाद जो है मैं टमाटरों को खिलाऊँगी। टेस्ट देने के लिए हम इसके अंदर ऐड करेंगे हसबे जायका नमक, और साथ में हम इसके अंदर ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। इसको हम लोग अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और 2 मिनट के लिए दम पे पकाएंगे। चीज़ों को हम लोगों ने रेसिपी थी, अब हम इसको नकार लेते हैं। ये देखिए हमारी दो बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुकी है। अच्छा, हम लोगों ने जो सरफेस है उसको जो है मैदे से ग्रीस करना है, और ये जो हमने मैदा बना दिया हुआ है इसको हम लोग ऐसे
लंबा करेंगे, ठीक है। अब हम इसके अंदर कोई भी लम्ब ना रहे, देन इसके बाद हम इसको 3 पीसेस में कट कर लेंगे, ठीक है। ये इनको हम साइड पर रखेंगे और एक पेड़ को हम लोग उसमें से अच्छे तरीके से उसको भी लंबा लंबा कर लेंगे, जैसे मैं कर रही हूँ। जो डो हमारी पड़ी हुई है उसको हम लोग, ताकि वो खुश्क ना हो, एक ग्लव से बर्तन में लेके उसको हम लोग गीले कपड़े से ढक देंगे और साइड पे रख देंगे। इसके बाद इसको हम लोगों ने ऐसे लंबा किया है, इसको अब हम लोग पीसेस में काट लेंगे इक्वल। ये देखिए, अब हम इसके पेड़े बनाएंगे। इन सबको हम लोगों ने हल्का हल्का ऊपर पुष्पा लगा के, ताकि ये एक दूसरे से चिपके नहीं, ऐसे कर रहे, ठीक है। इसके बाद एक को लेके इसका पेड़ा बना रहा है। हम लोगों ने इसको पतला सा बेलना है, ठीक है। इतना पतला बेलना है कि इसके साइड पे कोई भी जो है, अच्छा यहाँ पे कुछ रोटियां मैंने बेलनी थी, देखिए ये सारे मैंने ऐसे बेलनी थी। अब हम इसके अंदर फिलिंग रखते हैं, ठीक है। सबसे मुश्किल प्रोसेस ही होता है यहाँ पे मोमोज बनाना और उनको डिजाइन देना, ठीक है। सबसे पहले मैंने एक रोटी लिया, उसके ऊपर मैंने ये लिया, इसको मैं ऐसे बंद करूंगी, ठीक है। मुझे क्योंकि ये सबसे ज्यादा ईजी लगते हैं, आप बाकी जो है मुझसे इतनी ईजीली बनते नहीं है, इसी वजह से मैं इस पर यही बनाती, ठीक है। ऐसे आप लोगों ने करके इसको मूव फॉरवर्ड कर देना है और ये हमारा मजेदार सा मोमो बन के रेडी हो चुका है, ठीक है। बाकी सब भी आपने इसी तरह बना लेने हैं। एक बर्तन को मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। इसके बाद हम लोग स्टीम पर, जो हम लोगों ने मोमोज बनाए थे, वन बाय वन करके रख लेंगे स्टीम लेने के लिए। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसके अंदर भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास इसके लिए कोई बर्तन नहीं था, तो इस वजह से मैंने इसी के अंदर इसको स्टीम दी है, ठीक है। ये देखें, बहुत ही जबरदस्त हमारे मोमोज, इनकी शेप भी इतनी अच्छी लग रही है कि देख के अभी से दिल कर रहा है कि बस इनको खा जाए। अब हम इनको स्टीम देंगे 15 से 20 मिनट के लिए, उसके बाद में आपको दिखाती हूँ। और ये हमारे बहुत ही मजेदार से मोमोज बन के रेडी हो चुके हैं, ठीक है। स्टीम के बाद देखिए कितने मजेदार और इनकी खुशबू इतनी अच्छी लग रही है, तो मैं आपको एक तोड़ के बताती हूँ। ये देखिए, वाओ, वेरी यमी, ठीक है। टेस्ट करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जबरदस्त, बहुत ही मजेदार, बहुत ही स्पाइसी और बहुत ही टेस्टी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो काइंडली चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। अगली वीडियो में मिलते हैं, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़, जज़ाकअल्लाह।